राजमा, माँ की दाल, अरबी, भिंडी, केला, खट्टी तली मैदे वाली चीजों का अगर आप ज्यादा इस्तेमाल करते हैं और आपको बार बार छींकों की प्रॉब्लम रहती है, गले में रेशा गिरना या सांस फूलना या सिर भारी रहना, आंखों में एलर्जिक आइज होना, ये साइंस हैं कि आपको एक सिर्फ कॉमन कोल्ड नहीं है, आपको नजला जुकाम की या एलर्जी की तकलीफ है जिसकी वजह से आपको ये रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम्स आ रही हैं। सुबह उठते ही नाक में 2-2 बूंदें एलर्जी रक्षक घी की या देसी गाय के देसी घी की डालें। इसके अलावा आप एलर्जी रक्षक टेबलेट्स इस्तेमाल करें। अगर आपको इसको यूज करके लगता है कि आपको रिजल्ट नहीं आ रहे हैं तो आप इसको डस्टबिन में फेंकें, हमें फोटो खींच के भेजें, हम 2 घंटे के अंदर आपको रिफंड कर देंगे। इस प्रोडक्ट को ऑर्डर करने के लिए गूगल पे टाइप करें arogyamshop.com।